जब पूरे देश में 2 सीटें होती थी भाजपा की, तब हम लोग नहीं बोलते थे इनको, मतलब हमारे बुजुर्ग नहीं बोलते थे कि भाजपा बचाने की लड़ाई है, क्योंकि ये हमारी सोच थी, हमारी विचारधारा थी। हमारे कांग्रेस के बड़े बड़े दिग्गज नेता, पूर्व प्रधानमंत्री रहे डॉक्टर मनमोहन सिंह हो या इंदिरा जी हो, राजीव जी हो, या कोई भी अगर प्रधानमंत्री रहे, उनकी विचारधारा ऐसी नहीं रही है। अस्तित्व को क्योंकि हमेशा से कांग्रेस ने चाहा है कि विपक्ष मजबूत रहना चाहिए, और ये विपक्ष को खत्म करना चाहते। क्यों? क्योंकि विपक्ष एकमात्र जनता की आवाज होती है। जनता की आवाज को कौन उठाता सदन में? विपक्ष। अगर विपक्ष नहीं होगा तो कौन उठाएगा? फिर तो ये जनता को इतना प्रताड़ित करेंगे, इतना प्रताड़ित करेंगे कि वो जिंदा रहने को विकास समझेगी।